Hussain, consultant pediatrician. I am working in Leh, Ladakh, and I have around 16 to 18 years of experience in pediatrics. Today, I thank Baby Chakra for giving me this opportunity to speak on the topic flu in kids. So, flu, as we all know, is caused by influenza virus, and influenza virus has many types like influenza A, B, C, D, and influenza A is further subdivided into H1N1, H2N3, H5N1, etc. And we all know that H1N1 has caused a pandemic like the recent COVID pandemic. The H1N1 pandemic happened in 2009. And also there is in the history, there is a Spanish flu way back in 1918 to 1920, and there was millions of people who died due to influenza virus. So influenza virus is a seasonal respiratory infection जो सीजन्स में होती है और इंडिया जो एक नॉर्दर्न हेमिस्फेरिक कंट्री है तो फ्लू एक्टिविटी हम देखते हैं इंडिया में जनरली अक्टूबर से लेके मई में खासकर विंटर में अर्ली फॉल में और स्प्रिंग में और ड्यूरिंग रेनी सीजन्स जो है वो इंडिया में फ्लू एक्टिविटी भी होती है तो जनरली फ्लू वायरस जो है बच्चों में होती है एल्डरली में होती है और छोटे बच्चों में होती है और ये एडल्ट में भी हो सकती है तो अगर हम फ्लू वायरस के साइन सिम्टम्स के बारे में बात करेंगे तो जनरली ये जो है रेस्पिरेटरी ट्रैक लाइक एनी अदर रेस्पिरेटरी इलनेसेस लाइक कॉमन कोल्ड कोविड की तरह प्रेजेंट करता है बट हम कॉमन कोल्ड और फ्लू में कैसे डिफरेंशिएट कर सकते हैं कि कॉमन कोल्ड में जनरली रेस्पिरेटरी और नेजल सिम्टम्स होती हैं जैसे खांसी जुकाम नाक बहना सोर थ्रोट और कफिंग वगैरह ज्यादा होती है बट फ्लू में हाई ग्रेड फीवर एक्सट्रीम फटीग चेस्ट पेन बच्चों में खासकर डायरिया वोमिटिंग पेट में दर्द होना और थकान होना और हाई ग्रेड फीवर होती है जनरली ये फ्लू इलनेस जो है 2 से 8 दिन चलता है बट ये 2 हफ्ता और 3 हफ्ता भी चल सकती है खासकर उन बच्चों में जो अमीनो कंप्रोमाइज होते हैं या जिनमें ऑलरेडी अंडरलाइंग मेडिकल इश्यूज होती हैं जैसे क्रॉनिक किडनी डिजीज कार्डिक इश्यूज होती हैं अस्थमेटिक चाइल्ड्स होते हैं या वो बच्चे जो स्टीरॉइड्स पे होते हैं बहुत सारे इलनेसेस की वजह से या कैंसर कीमोथेरेपी पे होते हैं तो इन बच्चों में ये फ्लू वायरस कॉम्प्लिकेट कर सकता है या वो बच्चे जो प्रीटर्म से पैदा हुए हैं और उनको बचाने के लिए शुरू में बहुत ज्यादा हमने इंटरवेंशंस की है वेंटिलेशन सीपैप वगैरह तो उनके लंग्स जो है प्रॉपरली जो है मेच्योर नहीं होते हैं तो उन बच्चों में फ्लू वायरस जो है कॉम्प्लिकेट कर सकता है तो अगर हम फ्लू वायरस की कॉम्प्लिकेशंस की बात करें तो जनरली बच्चों में फेब्राइल कन्वर्जन्स होती हैं जो बुखार की वजह से जो फिट्स आते हैं और कान में इन्फेक्शन हो सकते हैं या ब्रेन में इन्फेक्शन हो सकते हैं बट वो बहुत कम परसेंटेज बच्चों में देखा जाता है खासकर वो बच्चों में जो इम्यूनो कम्प्रोमाइज होते हैं या वायरल निमोनिया होता है जो वो भी हो सकते हैं जनरली जैसे मैंने बोला कि ये वायरस जो है 2 से 8 दिन में बॉडी जो है इम्यूनिटी इसको क्लियर करता है और बच्चे ठीक होते हैं तो अगर हम कैसे ट्रांसमिट होता है इसकी बात करें तो ये वायरस जैसे बाकी रेस्पिरेटरी वायरस कॉमन कोल्ड या कोविड की तरह रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स फोमाइट्स और एरोसोल्स की तरह के जरिए ट्रांसमिट करता है और अगर हम इसकी प्रिवेंशन की बात करें तो आजकल बहुत अच्छा वैक्सीन आया हुआ है फ्लू वैक्सीन जो 6 महीने से ऊपर के बच्चों में हम देते हैं तो जनरली जो है इंडियन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स या अमेरिकन एकेडमी या NHS UK हालांकि सबको रिकमेंड करता है जो भी ये वैक्सीन ले सकता है बट उन बच्चों में जिनमें जैसे मैंने बोला क्रॉनिक मेडिकल प्रॉब्लम्स होती है हार्ट डिजीज किडनी डिजीज या नेफ्रोटिक सिंड्रोम या जो बच्चे स्टीरॉइड्स पे होते हैं उनमें ये वैक्सीन जो है बहुत जरूरी है और लगाना चाहिए इसके अलावा जो है फ्लू प्रिवेंशन के लिए अगर किसी के घर में किसी को फ्लू है या लेबोरेटरी डायग्नोस्ट हुआ है या फ्लू लाइक सिम्टम्स है तो अगर हम दूसरे को बचाना है तो कीमोप्रोफिलैक्सिस हम दे सकते हैं कुछ दवाइयाँ होती है जो अगर विद इन 36 to 48 आवर्स अगर हम स्टार्ट करते हैं उन पेशेंट्स में उन लोगों में जिनमें फ्लू नहीं हुआ है बट वो कांटेक्ट में आया है तो फ्लू के सिम्टम्स हम कम भी कर सकते हैं और कॉम्प्लिकेशन से हम बच सकते हैं तो अगर हम कैसे मैनेज करें इसके बारे में बात करें तो
फ्लू जो है, जैसे मैंने बताया, मेजॉरिटी ऑफ बच्चों में जो है इट्स माइल्ड इलनेस एंड पेरेंट्स डोंट नीड टू वरी। बच्चे की हाइड्रेशन को ध्यान देना है, बच्चे को पानी पिलाना है, उसको रेस्ट देना है बच्चे को, और बच्चे को ज्यादा खेलने वेलने नहीं देना है, क्योंकि ये एक्सट्रीम फटीग और एग्जॉशन करता है, मसल पेन करता है। और बच्चे को बाकी अगर घर में दूसरा छोटा बच्चा है या एल्डरली है, उनसे दूर रखना है। और फीवर के लिए पैरास्टामोल देना है, जो हम डोज 10 to 15 मिलीग्राम पर केजी से हिसाब से दे सकते हैं। और इसको पैरास्टामोल को आप एवरी 4 आवर या एवरी 6 आवर्स भी दे सकते हैं। अगर पैरास्टामोल से बुखार कम नहीं हुआ तो आप ब्रूफिन भी दे सकते हैं, या कॉम्बिनेशन ऑफ पैरास्टामोल और ब्रूफिन दोनों जो ब्रांड्स में आती है वो भी दे सकते हैं। तो कुछ दवाइयां जो है अवॉइड करनी चाहिए, जैसे एस्पिरिन वगैरह। और जैसे हमें पता है कि फ्लू जो है वायरल इलनेस है, तो एंटीबायोटिक की जरूरत नहीं होती है, तो एंटीबायोटिक अवॉइड करनी चाहिए अनलेस इंडिकेटेड। अब कुछ डेंजर साइंस या कुछ ऐसे साइंस होती हैं जिसको हमने पर्टिकुलरली ध्यान देना है। जैसे अगर छोटा बच्चा है, बच्चा बिल्कुल दूध न पिए फ्लू इलनेस की वजह से, बच्चे को सांस लेने में दिक्कत हो जाए, बच्चा बिल्कुल सुस्त हो जाए, या बच्चे ने यूरिन बहुत कम किया या करना यूरिन बहुत कम आ गया, बच्चा सुस्त हो गया, सांस लेने में दिक्कत आ रहा है, या बच्चे में फेब्राइल कन्वर्जन आ रहा है, फिट्स आ रहा है, तो इमीडिएटली जो है बच्चे को हॉस्पिटल में लेके जाना चाहिए, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। तो जनरली जैसे मैंने बताया, अगर हम इसको समराइज करें तो फ्लू एक जनरली एक माइल्ड रेस्पिरेटरी इलनेस है। और इसमें हम जो है 2 से 8 दिन देखते हैं कि ये फ्लू वायरस इलनेस चलता है। उसके बाद धीरे धीरे रिकवरी होता है। कफ जो है और फटीक और माइल्जिया जो है कुछ हफ्ते कुछ दिन चल सकता है। तो अगर बच्चे में कोई डेंजर साइन, जैसे मैंने बताया, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, नॉइजी ब्रीदिंग हो रही है, दूध लेना बंद कर दिया, बच्चे ने दूध पीना छोड़ दिया, बच्चा बहुत सुस्त हो जाए, होंठ और उसके जीभ जो है नीले हो जाए, तो इमीडिएटली बच्चे को हॉस्पिटल में लाना चाहिए। थैंक यू। So I will take some questions that has been put from the parents. So there is one question from one parent which says that how will I know if my baby is recovering from flu or needs further doctor's attention? हाँ, तो अगर हम कैसे पता कर सकते हैं कि बच्चा जो है फ्लू से रिकवर कर रहे हैं? जनरली बुखार जो है 3-4 दिन या मैक्सिमम 5 दिन चलता है। तो बुखार कम हो गया, बच्चे में सांस लेने में दिक्कत नहीं है, बच्चा एक्टिव हो गया, होशियार हो गया, और बच्चा यूरिन आउटपुट बच्चे का ठीक है, तो हम ये एज्यूम कर सकते हैं कि बच्चा रिकवर हो गया। अगर ये नहीं हो रहा है तो बच्चे का फीवर बढ़ते जा रहा है, बच्चे को सांस लेने में दिक्कत हो रही है, बच्चा सुस्त होते जा रहा है, नॉइजी ब्रीदिंग हो रही है, या और कोई इशू हो रहा है, जैसे कॉम्प्लिकेशंस में फेब्राइल कन्वर्जन हो रहा है, अच्छा सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो हम ये बोल सकते हैं कि ये बच्चा जो है कम्प्लिकेट कर रहा है इसमें, या वायरल नमूना डेवलप हो रहा है, तो इसको इमीडिएटली आप अपने डॉक्टर से या हॉस्पिटल में विजिट करना चाहिए। सो दूसरा एक क्वेश्चन है, माई 7-year-old child is suffering from flu for the last 4 days and isn't recovering even after giving medications. What should I do? तो अगर आपका 7 साल का बच्चा जो है फ्लू वायरस से पीड़ित है और बच्चा रिकवर नहीं कर रहा है आपके ख्याल में, तो आपने ध्यान देना चाहिए कि अगर चौथे दिन पे 5वें दिन पे फीवर और बढ़ रहा है और फीवर कम्प्लिकेट कर रहा है, बच्चे में सांस लेने में दिक्कत आ रही है और कुछ इशू हो रहा है, तो आप जो है अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, तो देखने के लिए कि बच्चे में कोई नमूनिया तो नहीं बन रहा है, सांस लेने में दिक्कत तो नहीं है, सिचुएशन वगैरह चेक करना चाहिए उसका। जी। तो एक और क्वेश्चन है, व्हाट होम रेमेडी शुड आई यूज टू मैनेज फ्लू इन किड्स? होम रेमेडीज जनरली कोई एविडेंस नहीं है कि जो है फ्लू वायरस का इलनेस का सीवियरिटी को या ड्यूरेशन को कम करता है, बट कफ जो है, कफ के लिए हम हनी यूज कर सकते हैं या चिकन सूप वगैरह यूज कर सकते हैं। और हाइड्रेशन जो है एडिक्वेटली मेंटेन करना और एडिक्वेट हाइड्रेशन पे ध्यान देना, ये सबसे जरूरी है होम रेमेडीज, और बच्चे के एडिक्वेट न्यूट्रिशन फीडिंग, इन चीज पे ध्यान देना चाहिए। तो एक और क्वेश्चन है, along with medication, what home care should I follow to support my 6-year-old's recovery from flu? तो जैसे मैंने ऑलरेडी बताया कि मेडिकेशंस के अलावा जो पैरास्टामोल वगैरह है, इनके अलावा जो है और घर में क्या कर सकते हैं, तो घर में आपने इसको रेस्ट देना है एडिक्वेटली, दूसरे घर के बाकी बच्चों से या एल्डरली लोगों से इसको दूर रखना है ताकि ये फ्लू स्प्रेड ना हो।
एडिक्वेट वेंटिलेशन घर में होना चाहिए, खिड़की वगैरह खोल के होना चाहिए अगर ज्यादा ठंड नहीं है तो। और कफ और रेस्पिरेटरी हाइजीन्स और हैंड वॉशिंग जो कॉमन जो हमारा प्रैक्टिस होती है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन से बचने के लिए या प्रिवेंशन के लिए, उसको प्रैक्टिस करना चाहिए। तो तो टेक होम मैसेज ये है कि फ्लू इज viral upper respiratory tract infection which is seasonal in nature. It is caused by influenza virus. Generally, the virus lasts around 2 to 8 days, and after that, the recovery starts. But in certain set of individuals and kids, it may complicate. It may cause viral pneumonia, viral meningoencephalitis, meningitis, or febrile convulsion, or otitis media. So we have to take care of these things. And there are options for prevention from flu, which is a flu vaccine, which is a very good and time-tested vaccine. In addition, there are also options for chemoprophylaxis for contacts of flu virus, flu illness, and uh, like other respiratory infections, we have to care of adequate, respiratory hygiene, cough etiquettes, hand hygiene, and use of proper sanitizers, masks, etc. Thank you.